हेलो गुड मॉर्निंग गाइस। आप लोग देख सकते हैं ये अब पल्सर 150 है, उसका इंजन में काम होगा। अब इंजन में रस्टिंग का इशू था, अब वो देख सकते हैं अभी सीज कर गया था इंजन भी सीज हो चुका था और उतरा है। अभी उतरा है। आप गाड़ी की हालत देख सकते हैं। अभी न्यू इंजन इसमें फिट होगा, सुल्तान भैया करेंगे। अभी आप लोग ट्यून्ड रहिए, वीडियो जस्ट आने वाला है नया, एकदम न्यू वीडियो।